यू कैन सी इट इज द टाइम ऑफ वर्ल्ड वॉर, राइट? An American prisoner of war, in the question sometimes it may be POW, is washed ashore in a dying state and is found at the doorstep of a Japanese doctor. Should he save him as a doctor or hand him over to the army as a patriot? So this is what we call as the dilemma that the doctor is facing. And if we look into the answer of this particular question, let us come to the, it's a long chapter. You can see the very first. There are moments in life when we have to make hard choices between our roles as private individuals and as citizens with a sense of national loyalty, or while hatred against a member of the enemy race is justifiable, especially during wartime. What makes a human being rise above narrow prejudices? This is the answer to what we say ki use kya karna chahiye tha. As a doctor, should he had saved that person, or as a patriot he should have handed over. Dilemma matlab when we are stuck between two equal things. हम हिंदी में तो धर्म संकट बोलते हैं. सो इट इज अ वेरी कॉमन थिंग कि व्हेन वी से डॉक्टर, मतलब कि जब हम कहते हैं पेट्रियोटिज्म, पेट्रियोटिज्म वी डिफाइन इट इन अ रॉन्ग मैनर. हमें लगता है इफ वी आर पेट्रियोटिक देन वी हैव टू, यू नो, ऑल द टाइम वी हैव टू से दैट यस मेरा भारत महान. मतलब क्या, इट्स नॉट लाइक दैट. समटाइम्स we have other roles also, we have other roles also, and we have to see that us particular situation mein which role is more important, whether the role of a patriotic person or a doctor. When a doctor is given the oath, the very first oath is he or she first have to look whether the person is requiring you or not. You are not going to bring your anger, you are jealous, and the same principle even goes for the police. So that is why we need to see at that moment ki kya zaruri hai. Dr. Sadao Hoki, his house was built on a spot of the Japanese coast where as a little boy he had often played. Jab wo chota tha to wahan khelta tha. The low square stone house was set upon rocks, matlab jo unka ghar tha, well above a narrow beach that was outlined with bent pines. Pine ke jo trees thi wo dono taraf se jo hai, they could see the pine trees chuki hui. As a boy, Sadao had climbed the pine, supporting himself on his bare feet, as he had seen men do in the South Sea when they climb for coconuts. उसने कई बार देखा था कोकोनट के लिए कैसे वो लोग चढ़ते, तो वो भी करता था. His father had taken him often to the islands of those seas and never had failed to say to the little brave boy at his side, "Those islands yonder, they are the stepping stones to the future for Japan." और जब भी उसके जो फादर हैं उसको लेकर जाते थे वहां पर, मतलब हिज फादर वुड बी टेकिंग ऑल द पॉसिबल मेजर्स टू गिव हिम टाइम. और yonder का मतलब हो जाता है ओवर सम डिस्टेंस, दूर से वो देख रहे हो वो जो आइलैंड्स हैं, दूर के आइलैंड्स, मतलब एट अ डिस्टेंस.
दे आर गोइंग टू बी द स्टेपिंग स्टोन्स, मतलब दे आर गोइंग टू बी पार्ट ऑफ जापान. एक टाइम होगा जब जापान के अंदर आने के लिए वी हैव टू गो थ्रू दिस. वेयर शैल वी स्टेप फ्रॉम देम? जब सदाओ पूछता था बच्चे की तरह, हु नोस, हु कैन लिमिट आवर फ्यूचर. मीन्स इन द फ्यूचर जापान विल बी एक्सपांडेड. इट डिपेंड्स ऑन वॉट वी मेक इट. वॉट वी मेक इट मतलब हम अपने देश को क्या बनाना चाहते हैं, दैट डिपेंड्स. सदाओ हैड टेकन दिस इनटू हिज माइंड एज ही डिड एवरीथिंग हिज फादर सेड. हिज फादर हु नेवर जोक्ड और प्लेड विद हिम बट हु स्पेंट इनफाइनाइट पेन्स अपॉन हिम हु वाज हिज ओनली सन. उसके फादर वैसे नहीं थे व्हाट वी कॉल एज ड्यूड कूल, नो, ही वाज अ सिंपल, a very strict person, but at the same time he was a hard working guy jinhone sare ke sare infinite matlab there was no limit that he had taken to bring up his child. apne ek hi bete ko bade bada karne ke liye unhone har koshish ki thi. Sadao knew that his education was his father's chief concern. फादर के लिए बहुत जरूरी था. एंड फॉर दिस रीजन ही हैड बीन सेंट एट 22 टू अमेरिका टू लर्न ऑल दैट कुड बी लर्न्ड ऑफ सर्जरी एंड मेडिसिन. एज आई हैड टोल्ड यू इन माय दिस समरी क्लास दैट ही हैड बीन सेंट टू अमेरिका नॉट बिकॉज दे थॉट अमेरिका वॉज अ यू नो something very superior, but at that particular time Americans had a very good medicine system. Even hamare India se bhi many of the people in the earlier era they used to go to America or they used to go to UK for specifically for the what we call as a the study of medicine or law. Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi, they are some of the examples that they had done their barristry there. He had come back at 30, means for 8 years he was in America, and before his father died he had seen Sadao become famous not only as a surgeon but also as a scientist. Ab ye jo abhi jo 5-6 line aa rahe hain, this is a question what I had asked you that day. I had told you that what was the reason that he was not sent abroad with the troops. Jab war ho raha tha to usko troops ke sath kyun nahi bheja gaya? Because he was perfecting a discovery which would render wounds entirely clean. Matlab wo ek aisa discovery kar raha tha jisse ki chot lagta to us pe jo scar wagera aata wo hat ja. He had not been sent abroad with the troops. Also, he knew there was some slight danger that the old general might need an operation for a condition for which he was now being treated medically. Jo army ka head tha, he was ill and he was also treating. So these were the two reasons due to which Dr. Sadao was not sent along with the troops. And for this possibility, Sadao was being kept in Japan. Up, he has come to the present. Clouds were rising from the ocean now. The unexpected warmth of the past few days had at night drawn heavy fog from the cold waves. Sadao watched mist hide outlines of little island near the shore and then come creeping up the beach below the house. Uske ghar ke niche hi aapka beach tha. तो वेव्स आपके आ रहे थे और कुछ दिनों से जो है थोड़ी ज़्यादा गर्मी थी तो मिस्ट बन रहा था. देन ही वुड गो इन अ फ्यू मिनट्स फॉग वुड बी रैप्ड अबाउट द हाउस टू. चारों तरफ फॉग हो जाएगा. देन ही वुड गो इनटू द रूम वेयर हाना हिज वाइफ वुड बी वेटिंग फॉर हिम विद हिज टू चिल्ड्रन. और नॉर्मली उसका वही रूटीन था दैट ही वुड गो इन ही वुड बी स्टैंडिंग ऑन दैट एरिया फॉर सम टाइम देन ही वुड गो बैक to his room. But at this moment the door opened and she looked out. She here is referring to Hana.
अ डार्क ब्लू वुलन हावरी ओवर हर किमोनो, मीन्स ऊपर उसने डाल रखा था. किमोनो इज अ लॉन्ग गारमेंट एंड यू कैन से अ श्रग, हावरी इज अ श्रग. शी केम टू हिम अफेक्शनेटली एंड पुट हर आर्म थ्रू इज एज ही स्टूड स्माइल्ड एंड सेड नथिंग. यहाँ स्टूड स्माइल्ड एंड सेड कैन बी आस्क्ड एज अ फिगर ऑफ स्पीच विच सेज एलिट्रेशन. ही हैड मेट हाना इन अमेरिका बट ही हैड वेटेड टू फॉल इन लव विद हर अंटिल ही वॉज श्योर शी वॉज जैपनीज. हिज फादर वुड नेवर हैव रिसीव्ड हर अनलेस शी हैड बीन प्योर इन हर रेस, मीन्स उसके जो फादर थे ही वॉज वेरी स्ट्रिक्ट. ही डिड नॉट वॉन्ट टू वायोलेट द नॉर्म्स ऑफ हिज कल्चर. वो अपने ट्रेडिशन को तोड़ना नहीं चाहते थे. ही वंडर्ड ऑफन हुम ही वुड हैव मैरिड इफ ही हैड नॉट मेट हाना एंड बाय व्हाट लक ही हैड फाउंड हर इन द मोस्ट कैजुअल वे बाय चांस लिटरली एट एन अमेरिकन प्रोफेसर्स हाउस. और वो अमेरिका में अपने एक प्रोफेसर के घर मिला था इससे. द प्रोफेसर एंड हिज वाइफ हैड बीन काइंड पीपल एंशियस टू डू समथिंग फॉर देयर ओन फॉर देयर फ्यू foreign students and the students though bored had accepted this kindness. मैं ज़्यादा नहीं अच्छा लगता था फिर भी वो वहाँ पर उनके पास जाते थे. Sadao had often told Hana how nearly he had not gone to Professor Harley's house that night. The rooms were so small, the food so bad, the professor's wife so voluble मतलब जोर जोर से बोलने वाली. मतलब जिस दिन वो हाना से मिला था वो कई बार बोलता था कि मैं तो उस दिन जा भी नहीं रहा था. बट ही हैड गॉन एंड देयर ही हैड फाउंड हाना. मतलब ही वॉज प्राउड ऑफ हिज लक कि उस दिन अगर मैं नहीं गया होता तो शायद आई वुड हैव नेवर मेट हाना अ न्यू स्टूडेंट एंड हैड फेल्ट ही वुड लव हर इफ इट वर एट ऑल पॉसिबल. नाउ He felt her hand on his arm and was aware of the pleasure it gave him. And even though they had been married years enough to have the two children, for they had not married heedlessly in America. Ab to kafi time ho gaya tha. They were happily married, but they were not in a hurry to marry in America. Why? They had finished their work at school, had come home to Japan. When his father had seen her, the marriage had been arranged in the old Japanese way, although Sadao and Hana had talked everything before. Halanki un dono ne sari baatein kar li thi, lekin uske bawajood bhi unke father ne us marriage ko properly arrange kiya tha. Unless and until they had not got the consent of their father, they had not taken any hasty step. ये सब यहाँ पर जो है इसलिए बताया जा रहा है टू शो दैट डॉक्टर सदाओ वॉज परफेक्टली अ गुड सन, अ गुड जैपनीज, येट ही हैड टू टेक सम स्टेप्स जिसकी वजह से उसको जो है नॉन पेट्रियोटिक बोला गया. यहाँ जो इतना सारा जो बताया गया है दिस इज ओनली टू टेल यू दैट ही वॉज अ ड्यूटीफुल सन. He was a patriotic who did not break the rules. They were perfectly happy. She laid her cheek against her arm. It was at this moment that both of them saw something black come out of the mist. मतलब ऐसा कुछ लग रहा था कुछ आ रहा है. It was a man. He was flung up out of the ocean. मतलब ऐसा लगा किसी ने उसे उठा के बाहर फेंका हो. फ्लंज मीन्स टू थ्रो. इट सीम टू हिज फीट बाय अ ब्रेकर. ही स्टैगर्ड अ फ्यू स्टेप्स. वो उठा बट फिर वो मतलब कि स्टैगर करने लगा. हिज बॉडी आउटलाइंड अगेंस्ट द मिस्ट, हिज आर्म्स अबाव हिज हेड, देन द कर्ल्ड मिस्ट हिड हिम अगेन. थोड़ा धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा था but then again the mist was there. He could not be seen. Who is that? Hana cried.
She dropped Sadao's arm and they both leaned over the railing of the veranda. Now they saw him again. The man was on his hands and knees crawling. वो जो है क्रॉल कर रहा था. Then they saw him fallen on his face and lie there. और वो उल्टा गिर गया. A fisherman perhaps. सदाउ ने very casually कहा. मछुआरा होगा. Wash from his boat. अपने बोट से नीचे गिर गया होगा. He ran quickly down the steps and behind him. Hana came, her white sleeves flying. A mile or two away on either side there were fishing villages. But here was only the bare and lonely coast, dangerous with rocks. मतलब थोड़े दूर में विलेज था जिसमें फिशिंग होती थी. बट यहाँ ज़्यादा रॉक्स रहते थे. द सर्फ मतलब उसका झोंका वेव्स. बियॉन्ड द बीच वॉज स्पाइक्ड विथ रॉक्स. मतलब ऊपर की तरह उछलते थे. Somehow the man had come through them. He must be badly torn. काफी चोट लगी होगी. Tear यहाँ पर फट जाना, but यहाँ पर means he must have been wounded. क्योंकि वहाँ rocks थे और rocks के ऊपर से उछलते हुए वो बेचारा आया होगा. They saw when they came toward him that indeed it was so. और वो सही था, शायद वो rock से टकराया था. And how did they come to know? The sand on one side of him had already a stain of red soaking through. यहाँ पे जो red soaking है, this is for the blood. मतलब जो रेत थी, उस पर खून जम रहा था. He is wounded. He made haste to the man. Who lay motionless, his face in the sand. उसका जो सर मतलब मुंह था सैंड की तरफ लगा हुआ था. An old cap stuck to his head, soaked with sea water. He was in wet rags of garment. उसके जो कपड़े थे वो फटे हुए थे. हाना सदाउ स्टॉप. हाना एट हिज साइड एंड टर्न द मैन्स हेड. दे सॉ द फेस. अ वाइट man here. यहाँ पर white man is used for the American. Yes, it was a white man. The wet cap fell away and there was his wet yet yellow hair. उसके बाल एकदम भूरे color brownish, जिसको हम blonde कहते हैं. As though for many weeks it had not been cut. लंबे बाल थे. Upon his young and tortured face was a rough yellow beard. He was unconscious and knew nothing that they did for him. उसे कुछ नहीं पता था. Now Sadao remembered the wound. इतनी देर तो वो उसी को देख रहे थे, but फिर उसने उसको देखा कि उसको कहाँ चोट लगी. Blood flowed freshly at his touch. अभी अभी नया मतलब कि that might be a new wound. Sadao saw that a gun wound had been reopened. The flesh was blackened with powder sometime not many days ago. मतलब उसमें पता लग रहा था कि बुलेट का वूंड था, उसमें उसका जो पाउडर था गन पाउडर वो दिख रहा था और ज़्यादा दिन नहीं हुए होंगे. द मैन हैड बीन शॉट एंड हैड नॉट बीन टेंडेड. मतलब चोट लगी उसकी, उसको किसी ने ठीक नहीं किया. It was bad chance that the rock had stuck the wound. और जब वो गिरा होगा चोट फिर से लग गई. Oh, how he is bleeding! Hana whispered again in a solemn voice. मतलब बहुत धीरे से. The mist screened them now completely, and at this time of day no one came by. शाम का टाइम होता था, नॉर्मली वहां कोई नहीं आता था. The fisherman had gone home. And even the chance beachcombers, जो कभी कभी बीच में आते थे for other activities, would have considered the day at an end. मतलब इस वक्त में there was no one जिनको वो देख सकते थे. अब उनको ये हो रहा था कि वो क्या करें, what should they do? Beachcombers होते हैं जो समुद्र के किनारे valuable things को ढूंढने आते.
व्हाट शल वी डू विद दिस मैप। एक तरफ वो बोल रहा था, लेकिन दूसरी तरफ एज अ डॉक्टर उसके जो ट्रेन्ड हैंड से वो वही देख रहे थे कि कहाँ से वो ब्लड आ रहा है। बट इज ट्रेन हैंड सीन ऑफ देयर ओन विलिंग टू डू डूइंग व्हाट दे कुड डू स्टांच द फियरफुल ब्लीडिंग। क्या किया जाए इस ब्लड को रोकने के लिए, व्हाट टू डू। What medicines? He packed the wound with sea moss that strewed the beach. वहाँ पर जो काई होती है ग्रीन कलर की, उससे उसने बंद करने की कोशिश की। The man moaned with pain in his stupor. Stupor मतलब नींद में, but he did not awaken. उठा नहीं, लेकिन वो दर्द के मारे करहा रहा था। The best thing that we could do would be to put him back in the sea. अपने आप ही वो जवाब दे रहा था दैट इसको हम वापस डाल देते हैं। नाउ दैट द ब्लीडिंग वॉज स्टॉप फॉर द मोमेंट ही स्टूड अप एंड डस्टेड द हैंड फ्रॉम हिज साइड। यस अनडाउटली दैट वुड बी बेस्ट, बट शी कंटिन्यू टू स्टेयर डाउन एट द मोशनलेस मैन। मतलब मुंह से तो वो बोल रही थी बेटर है कि उसको हम पानी में डाल देते हैं, लेकिन उसका जो दिल था वो नहीं मान रहा था। शी वॉज लुकिंग एट दैट मैन की बेचारा, उसका जो स्टेयर है दैट शोड दैट शी वॉज सिंपैथेटिक। इफ वी शेल्टर्ड अ वाइट मैन इन आवर हाउस वी शुड बी अरेस्टेड एंड इफ वी टर्न हिम ओवर एज अ प्रिजनर ही वुड सर्टनली डाई। तो डॉक्टर सदाव ने जो है ही ट्राई टू गिव द एक्सप्लेनेशन कि वी हार्बर हिम, अगर हम उसको अपने घर ले जाएंगे तो हमारी जान को खतरा है। एंड ऑन द अदर हैंड अगर हम उसको गवर्नमेंट में दे देंगे तो भी वो मारा जाएगा। सो इससे तो बेटर ये रहेगा, द काइंडेस्ट थिंग वुड बी टू पुट हिम बैक इनटू द सी। दोनों बोल रहे थे बट नीदर ऑफ देम मूव्ड। दे वर स्टेयरिंग विद क्यूरियस रिपल्शन अपॉन द इनर्ट फिगर। मतलब वो बड़े ध्यान से उस इनर्ट फिगर, मतलब जो बिल्कुल बेहोश पड़ा था, उसकी तरफ देख रहे थे, रिपल्सिव होकर देख रहे थे कि क्या किया जाए, मतलब डिस्गस्टिंग के साथ क्या किया जाए इसके साथ। व्हाट इज ही, देयर इज समथिंग अबाउट हिम दैट लुक्स अमेरिकन। ही टुक द बैटर्ड कैप। यस देयर ऑलमोस्ट गॉन वॉज अ फेंट लेटरिंग अ सेलर फ्रॉम एन अमेरिकन वॉरशिप जिसमें लिखा था US नेवी। द मैन वॉज अ प्रिजनर ऑफ वॉर, ही हैज एस्केप एंड दैट इज वाई ही इज वाउंडेड इन द बैक। दे हेजिटेटेड लुकिंग एट ईच अदर, देन हाना सेड कम आर वी एबल टू पुट हिम बैक इन टू द सी। If I am able, are you? उसने कहा क्या हम लोग डाल सकते हैं, इतनी हिम्मत है? उसने कहा मैं तो कर लूँगा, तुम करोगी? She said no. अगर करना तो तुम अकेले डालो। Can you see prisoner of war? Sadao hesitated again. The strange thing is that if the man were whole, I could turn him over to the police without difficulty. I care nothing for him. He is my enemy. All Americans are my enemy, and he is only a common fellow. You see how foolish his face is. बट सिंस ही इज वाउंडेड, अब उसने कहा कि अगर ये पूरे तरीके से, मतलब अगर ही वॉज होल, मतलब सही सलामत होता, सिर्फ बेहोश हुआ होता, तो शायद मैं इसको पुलिस में दे देता, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। बिकॉज ही इज़ फ्रॉम माई एनिमी कंट्री एंड ऑल द अमेरिकन्स आर माई एनिमी, और ये भी उनमें से एक है। आई कुड हैव डन, बट सिंस ही इज वाउंडेड, लेकिन इसको तो चोट लगी है,
you also cannot throw him back to the sea. Then there is only one thing, we must carry him into the house. फिर हाना ने कहा, मैं समझ सकती हूँ, since he is wounded, हम उसको डाल नहीं सकते, तो अब हम उसको घर ले जाते हैं. सदाओ ने कहा, what about the servants? हम उनको क्या बोलेंगे? We must simply tell that we intend to give him to the police, as indeed we must, Sadao. We must think of the children and your position. It would endanger all of us if we did not give this man over as a prisoner of war. उनको बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है. We'll tell, हम उसको लेकर आए हैं, लेकिन we will be handing him over to the police. हम इसको पुलिस को दे देंगे. After all, it is not only the servant. बच्चों पर भी उसका असर हो सकता है. There might be some repercussion on his position also. So he said, हम इसको दे देंगे. Suddenly, I would not think of doing anything else. सदाओ ने भी उस वक्त कहा, बिल्कुल. Thus agreed together, they lifted the man. He was very light, like a foal that had been half starved for a long time, until it is only feathers and skeletons. अब उसने कहा कि वो इतना हल्का था, बिल्कुल, foal मतलब like a bird, foal मतलब bird, जिसको, जो बेचारा भूखा था, half starved, और ऐसा लग रहा था सिर्फ उसके पंख और उसका स्केलेटन बच गया, वो इतना हल्का हो रहा था. सो हिज आर्म्स हैंगिंग, दे कैरीड हिम अप द स्टेप्स एंड इनटू द साइड डोर ऑफ द हाउस. दिस डोर ओपन्ड इनटू अ पैसेज एंड डाउन द पैसेज दे कैरीड द मैन टू एन एम्प्टी बेडरूम. इट हैड बीन द बेडरूम ऑफ सदाउस फादर एंड सिंस हिज डेथ इट हैड नॉट बीन यूज्ड. और ये वहीं पर लेगा उसको. दैट इज द आयरनी. द फादर हु नेवर लाइक एन अमेरिकन, द फादर हु मेड श्योर दैट सदाओ वॉज अ प्योर जापनीज, उसी के रूम में जाना पड़ा. दे लेड द मैन ऑन द डीपली मैटेड फ्लोर, मैट बिछा हुआ था. एवरीथिंग हेयर हैड बीन जापनीज टू प्लीज द ओल्ड मैन. द ओल्ड मैन हेयर इज द फादर, who would never in his home sit on a chair and sleep in a foreign bed. मतलब उनको वो जो beds होते हैं वो पसंद नहीं थे. In America normally they have the bed on the mats only. मतलब he was completely a true Japanese. Hana went to the wall cupboards, जो wall पे ही mounted होते हैं, slid back a door and took out a soft quilt. The quilt was covered with flat silk and lining was pure white silk. उसको बुरा लग रहा था, नया quilt देना था. He so dirty. कितना गंदा हो रहा है. Yes, he had better be washed, Sadao agreed. और सदाओ ने कहा, हाँ, इसको साफ करना पड़ेगा. If you will fetch hot water, I'll wash him. हाना ने कहा, I cannot bear for you to touch him. We shall have to tell the servants he is here. I'll tell Yumi. She can leave the children for a few minutes and she can wash him. Tum mat karo, because I don't want you to touch an American. So, a prisoner. Main Yumi ko bol deti. Sadao considered a moment. Let it be so. Chalo, theek hai. You tell Yumi, I'll tell others. But द अटर पैलर, पैलर मतलब उसका सफ़ेद पड़ा हुआ चेहरा, ऑफ द अनकॉन्शियस मैंस अनकॉन्शियस फेस मूव्ड हिम फर्स्ट टू स्टूप एंड फील हिज पल्स. सबसे पहले तो उसने उसके पल्स को चेक किया झुक कर. इट वॉज फेंट बट इट वॉज देयर, मतलब बहुत हल्के पल्स थे. ही पुट हिज हैंड अगेंस्ट द मैंस कोल्ड ब्रेस्ट, द हार्ट टू वॉज येट अलाइव. चलो ठीक है, मतलब वो जिंदा है. ही वॉन्टेड टू चेक वेदर द प्रिजनर ऑफ वॉर इज डेड और अलाइव. ही विल डाई अनलेस ही इज ऑपरेटेड ऑन. द क्वेश्चन इज वेदर ही विल नॉट डाई एनी वे. हाना क्राइड आउट इन फियर, डोंट ट्राई टू सेव हिम. वॉट इफ ही शुड लिव, वॉट इफ ही शुड डाई. उसने कहा उसके जिंदा रहने से क्या होगा, उसने कहा उसके मरने से क्या होगा. He stood gazing down to on the motionless man.
दिस मैन मस्ट हैव एक्स्ट्रा ऑर्डनरी वाइटलिटी और ही वुड हैव बीन डेड बाय नाउ, बट देन ही वॉज वेरी यंग, परहैप्स नॉट येट 25. उसने कहा कोई और होता, उसे सोचा मतलब डॉक्टर सदाऊ ने, कि इसकी जगह कोई और होता तो अब तक मर गया होता, लेकिन मे बी ही इज यंग, ही हैड फॉट दैट ऑल दैट ऑब्स्टिकल्स. यू मीन डाई फ्रॉम द ऑपरेशन, मतलब ऑपरेशन के दौरान मारने की कोशिश करो. यस, हाना कंसिडर्ड दिस डबली व्हेन शी डिड नॉट आंसर सदाऊ टर्न्ड अवे. At any rate, something must be done with him, and first he must be washed. He went quickly out of the room, and Hana came behind him. She did not wish to be left alone with the white man. मतलब उसको ना एक अजीब सा hatred था. She was feeling something strange if she was living with that man in that room. He was the first she had seen. Sorry, she did not wish to be left alone with the white man. He was the first she had seen since she left America, and now he seemed to have nothing to do with those whom she had known here. Here he was her enemy, a menace. Menace matlab ek nuisance. Uske liye ek aafat, living or dead. She turned to the nursery. Nursery matlab jahan uske bacche so rahe the. And call Yumi, but the children heard her voice and she had to go in for a moment, smile at them and play with the baby boy, now around 3 months old. Over the baby's soft black hair, she motioned with her mouth, Yumi, come with me. Chal mere saath aao. She went with Yumi into the bedroom next to the nursery and stood with the boy in her arms while Yumi spread the sleeping quilts on the floor and laid the baby between them. Jaake bacche ko sulane gaye. Then Hana led the way quickly and softly to the kitchen. The two servants were frightened at what their master had just told him. Unko jo bataya tha that they had carried that POW, wo dar rahe the. The old gardener, who was also the house servant, matlab wo unke ghar ka घर की पूरी देखभाल भी करता था, इवन दो वो माली था, पुल्ड द फ्यू हेयर्स ऑन हिज अपर लिप, थोड़ा गुस्सा हुआ. द मास्टर ऑट नॉट टू हील द वुंड ऑफ द वाइट मैन, द वाइट मैन ऑट टू डाई, फर्स्ट ही वॉज शॉट, देन द सी कॉट हिम एंड वुंडेड हिम विद हर रॉक्स, इफ द मास्टर हील्स व्हाट द गन डिड एंड व्हाट द सी डिड, दे विल टेक रिवेंज ऑन अस. उन्होंने बाद में जो है हाना को कहा कि डॉक्टर को बोलना उसे ठीक ना करें, उस आदमी को मरना पड़ेगा क्योंकि पहले उसे जो है गन के बुलेट लगे थे, उसके बाद उसे रॉक से चोट लगी थी, और अगर हमने उसके बावजूद उसे बचाया ना तो जो नेचर है ना वो हमसे रिवेंज लेगा. ही वॉज बिट सुपरस्टिशियस. I'll tell him what you say, Hana replied courteously. उसने कहा अच्छा ठीक है. But she herself was frightened, although she was not superstitious as the old man was. Could it ever be well to help an enemy? Nevertheless, she told Yumi to fetch the hot water and bring it to the room where the white man was. वो superstitious तो नहीं थी, लेकिन उसे भी डर तो लग ही रहा था. फिर उसने यूमी को बोला. शी वेंट अहेड एंड स्टेड बैक द पार्टीशंस. पार्टीशंस जो होते हैं द ब्लाइंड पार्टीशंस, जो कर्टेंस के, उनको अलग किया. सदाऊ वॉज नॉट येट देयर. यूमी फॉलोइंग पुट डाउन हर वुडन बकेट. देन शी वेंट ओवर टू द वाइट मैन. व्हेन शी सॉ हिम, हर थिक लिप्स फोल्डेड देमसेल्व्स इनटू स्टबर्ननेस. उसके होंठ एकदम स्टिफ हो गए गुस्से. I have never washed a white man and I'll not wash so dirty a one now. उसने कहा
मैंने कभी किसी भी वाइट मैन को कभी धो, मतलब कि मैं किसी अमेरिकन और को नहीं करती, और अभी मैं नहीं करूँगी, और वैसे भी बहुत गंदा है। हाना को गुस्सा आ गया, शी क्राइड एट हर सिवियरली, गुस्से में बोला, यू विल डू वॉट योर मास्टर कमांड्स यू, जो आपको आपके मालिक बोले वो करो। देर वॉज सो फियर्स अ लुक ऑफ रेसिस्टेंस अपॉन यूमीज राउंड डल फेस दैट हाना फेल्ट अनरीजनेबली अफ्रेड। बट यूमी ने इतने गुस्से में उसकी तरफ देखा कि एक पल के लिए हाना भी मतलब कि डर गई। आफ्टर ऑल इफ द सर्वेंट शुड रिपोर्ट समथिंग दैट वॉज नॉट एज इट हैपेंड, अगर इन्होंने जाके उल्टा सीधा कुछ बोल दिया तो। वेरी वेल, शी सेड विद डिग्निटी, यू अंडरस्टैंड, वी ओनली वॉन्ट टू ब्रिंग हिम टू हिज सेंसेस सो दैट वी कैन टर्न हिम ओवर एज अ प्रिजनर। तुम समझ सकते हो ना, हम सिर्फ उसको होश में लाना चाहते हैं, फिर हम उसको पुलिस में दे देंगे। आई विल हैव नथिंग टू डू विथ, आई एम अ पुअर पर्सन एंड इट्स नॉट माई बिजनेस। ठीक है, देन प्लीज रिटर्न टू योर ओन वर्क, तो तुम जाओ अपना काम कर लो। एट वंस यूमी लेफ्ट द रूम, बट दिस लेफ्ट हाना विद द वाइट मैन अलोन। She might have been too afraid to stay had not her anger at Yumi's stubbornness now sustained her. उसे लगा कि कुछ ज़्यादा ही जो है Yumi के साथ नहीं, but Yumi भी इतनी stubborn थी, stupid Yumi. Is this anything but a man? A wounded, helpless man. क्या है ये, एक आदमी है बेचारा, he is wounded. बेचारा है। इन द कन्विक्शन ऑफ हर ओन सुपीरियरिटी शी बेंट इम्पल्सिवली एंड अनटाइड द नॉटेड रग्स दैट केप्ट द वाइट मैन कवर्ड। अपने इस सुपीरियरिटी को दिखाने के लिए कि देखो क्या है, ये एक सिंपल आदमी तो है, इसे साफ करना कौन सी बड़ी बात है, उसने बिना सोचे समझे जो है उसके रग्स खोले। वेन शी हैड हिज ब्रेस्ट बेयर शी डिप द स्मॉल क्लीन टोवल that Yumi had brought into the steaming hot water and washed his face carefully. This man's skin, though rough with exposure, was a fine texture and must have been very blonde when he was child. Dekha, bilkul seedha, saada, simple sa, but matlab ki insaan tha. While she was thinking these thoughts, though not really liking the man better now, that he was no longer a child, she kept on washing him until his upper body was quite clean. अपने इस प्री ऑक्यूपेशन में उसने उसको अच्छे से साफ कर दिया, बट उसको डर लग रहा था कि उसको उल्टा नहीं करना, कि ब्लड आ रहा था। बट शी डेयर्ड नॉट टू टर्न हिम ओवर, वे वॉज सदाओ, नाउ हर एंगर वॉज एबिंग, मतलब वो गुस्सा उठ रहा था, वॉज इंक्रीजिंग। She was anxious again and she rose wiping her hands on the wrong towel. Then lest the man be chilled, she put the quilt over him. फिर उसने जो है उसको गलत तवल से अपने हाथ धोए और उसके बाद जो है उसे quilt डाल के वो आया, सदाओं को बुलाया। He had been about to come in when she called. His hand had been on the door and now he opened it. She saw him that he had brought his surgeon's emergency bag and that he wore his surgeon's coat. वो अपना कोट वोट लेकर आया था because he was supposed to operate upon this man. You have decided to operate? Yes. He turned his back to her and unfolded a sterilized towel upon the floor of the Tokonoma alcove and put his instruments upon it. उसने कहा हाँ, और उसने जो है वो वहाँ पर जो सॉरी उसके जो वहाँ पर जो ये रखे होते हैं काइंड ऑफ रबर शीट्स, उसके ऊपर उसने जो है सारे इंस्ट्रूमेंट्स रख दिए। एंड टोकोनामा और एन क्लोव इज जापानीज होम फॉर डिस्प्लेइंग अ फ्लावर अरेंजमेंट्स। Fetch towels. She went obediently, but how anxious now to the linen shelves and took out the towels. They ought also to be old pieces of matting,
सो दैट द ब्लड वुड नॉट ट्रूट द फाइन फ्लोर कवर. उसने सोचा कि मैं जो हूँ नीचे मैट्स बिछा देती हूँ जिससे कि खून की वजह से वो जगह जो है गंदा ना हो. शी वेंट आउट टू द ब्लैक वेरेंडा वेयर द गार्डनर केप स्ट्रिप्स ऑफ मैटिंग विथ विच टू प्रोटेक्ट डेलिकेट श्रब्स ऑन कोल्ड नाइट, जो कि गार्डन में हम लोग लगाते हैं, उसका नाम क्या है, उसको श्रब्स को, छोटे छोटे पौधों को बचाने के लिए वो लेकर आए. एंड टुक एन आर्मफुल ऑफ देम, बट व्हेन शी वेंट बैक इनटू द रूम शी सॉ दिस वाज यूजलेस. द ब्लड हैड ऑलरेडी सोक्ड थ्रू द पैकिंग इन द मैन्स वुंड एंड हैड रून द मैट अंडर हिम. उसने कहा ओ द मैट, उसने कहा यस इट इज रूम्ड, बट उसने कोई, ही डिड नॉट शो एनी इमोशंस, जस्ट कमांड किया हेल्प मी टू टर्न हिम. शी ओबेड हिम विदाउट अ वर्ड एंड शी बिगैन टू वॉश द मैन्स बैक केयरफुली. यूमी वुड नॉट वॉश हिम, उसने बताया डिड यू वॉश हिम देन, कहा यस. ही डिड नॉट सीम टू हियर हर बट शी वॉज यूज टू हिज अब्सॉर्प्शन व्हेन ही वॉज एट वर्क. दिस डजंट मीन दैट डॉक्टर सदाओ वॉज एरोगेंट, नो. वो हमेशा अपने काम में जब अब्सॉर्ब होता था तो नॉर्मली ही विल नॉट पे अटेंशन टू अदर थिंग्स. शी वंडर्ड फॉर अ मोमेंट इफ इट मैटर टू हिम वॉट वॉज अ बॉडी अपॉन विच ही वर्क सो लॉन्ग एज इट वॉज फॉर द वर्क ही डिड सो एक्सीलेंटली. कभी उसने सोचा कि ये जिसके लिए, जिस पर वो काम कर रहा है, जिस मतलब बॉडी यहाँ पर मीन्स द सर्जरी, जिस पर वो इतने अच्छे से काम करता है, व्हाट इज दैट? But she did not pay any attention. We'll be moving in the next class from this particular section.